में रहे कि हमें किन किन स्टेप्स को फॉलो करना है, किन किन सप्लाईज़ को चेक करना है और एटलीस्ट किन किन कौन कौन से टेस्टिंग पॉइंट्स रहते हैं उनको फॉलो करते हुए मदरबोर्ड को रिपेयर करते हैं। अगर वो रिपेयर नहीं हो पाता है उन पॉइंट्स के अकॉर्डिंग, देन हम लोग ओपन करते हैं स्कीमेटिक और स्कीमेटिक के अकॉर्डिंग 1 बाय 1 कंपोनेंट्स को चेक करते हैं। ठीक है, क्योंकि रजिस्टर लेवल की प्रॉब्लम, कहीं सिग्नल ड्रॉप हो रहा है किसी पर्टिकुलर रजिस्टर पे या किसी पर्टिकुलर सर्किट पे, प्रॉपर वो सर्किट नहीं कंबाइंड होके वर्क कर रही है, तो उसे ट्रबल शूट करने के लिए आपको स्कीमेटिक रीडिंग आना मैंडेटरी है। हर हाल में स्कीमेटिक रीडिंग आपको आना चाहिए। ठीक है, ये तो वो टेस्टिंग पॉइंट्स है मेजर यानी कह सकते हैं ये बीच के स्टॉपेज है। सो फ्रेंड्स, चलिए आज हम लोग केस स्टडी के बारे में डिस्क्लोज करेंगे। ये एक लैपटॉप का मदरबोर्ड हमने जनरली एक क्या मल्टीपल ये मदरबोर्ड्स हम लोगों ने रिसीव किया है, इनको रिपेयर किया है, तो इनमें क्या क्या प्रॉब्लम्स है ये क्लाइंट्स को भी हमें बताना है। साथ के साथ मैं आपको भी बता देना चाहूँगा, ये वीडियो में बना के डाल देता हूँ। आप भी इस चीज़ को, इस तरह से रिलेटेड प्रॉब्लम फेस करते हैं तो इस वीडियो की मदद से आप रिलेटेड बोर्ड को रिपेयर कर सकते हैं। जैसे कि ये हमारे पास एक मदरबोर्ड है जिसका पार्ट नंबर है 010100-491_G। न्यूटन मदरबोर्ड बोला जाता है इसको। ठीक है, इसका पार्ट नंबर ये भी होता है CR एंड HR, न्यूटन्स मदरबोर्ड। सो इस मदरबोर्ड में जब हम लोगों ने रिसीव किया तो प्रॉब्लम ये थी कि 1.05 यहाँ पे जो कॉइल है 1.05 की है ये सप्लाई, एवं यहाँ पे जो कन्वर्टिंग वाले मॉसफेट लगा हुआ है, आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे एक मॉसफेट है, ये सप्लाई को कन्वर्ट करने वाला मॉसफेट है। ये जनरली यहाँ पे ये मॉसफेट नॉन वर्किंग में था, ये सप्लाई को कन्वर्ट नहीं कर रहा था और ये सप्लाई, इस कॉइल की सप्लाई फॉर्मेशन नहीं हो रही थी। ठीक है, तो जनरली हमने आपको बताया है कि आप जब भी कोई लैपटॉप आप करते हैं, ट्रिगर करते हैं, तो सबसे पहले सारी सप्लाईज आपको चेक करना होता है कि कौन कौन सी सप्लाई बन रही है, S5 स्टेट, S4 स्टेट और S3 स्टेट, फिर उसके बाद S0 स्टेट। इस लैपटॉप को ट्रिगर करने के बाद जनरली आप सप्लाई चेक करते हैं। सो इस मदरबोर्ड में बनने वाली सप्लाईज के बारे में मैं बता देता हूँ आपको। देखिए, फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे सप्लाई 3.3, यहाँ पे मिला आपको 5 वोल्ट रैम सप्लाई यहाँ बननी चाहिए। ठीक, उसके बाद यहाँ पे आपकी सप्लाई पॉइंट आपका है ये, इससे पहले आपकी इस कॉइल पे सप्लाई बनेगी 1.8। ओके, फिर यहाँ पे सप्लाई बनेगी, उसके बाद सप्लाई यहाँ बननी चाहिए। ठीक है, ये इसकी PCH की कॉइल होती है 1.05 की। एवं ये कन्वर्टिंग मॉसफेट यहाँ पर भी है, इसके अलावा भी है। जब भी आप चेक करें मदरबोर्ड को तो देखिए, जैसे पहले यहाँ पे इनपुट हो रहा है और इसकी सप्लाई आपका ये गेट हो गया, गेट पे 15 वोल्ट, फिर आपका यहाँ पे आउट होना चाहिए 3.3, यानी 3.3 वोल्ट की सप्लाई को ये मॉसफेट कन्वर्ट करता है नेक्स्ट लेवल की सप्लाई के लिए। यहाँ पे एक बार कन्वर्जन हो रहा है, साथ के साथ कन्वर्ट करने के लिए मॉसफेट इस पे यहाँ पे भी लगा हुआ, देखिए ठीक उसी प्रकार से। ये इनपुट पावर है 5 वोल्ट, गेट पावर चाहिए 15 वोल्ट और फिर यहाँ पे सप्लाई कन्वर्ट होनी चाहिए 5 वोल्ट। ठीक है, इन द सेम मैनर आपका इसी प्रकार से कन्वर्ट करने के लिए मॉसफेट यहाँ पर भी लगा होता है। PCH के पास ये इनपुट सप्लाई हो रही है 5 वोल्ट PCH के लिए, यहाँ पे इसका सप्लाई आनी चाहिए जो आपकी गेट सप्लाई 15 वोल्ट और फिर आउटपुट यहाँ पे मिलना चाहिए। जब हमने पहले से रिसीव किया तो ये मॉसफेट कन्वर्ट नहीं कर रहा था, यानी कि यहाँ पे सप्लाई हमें नहीं मिल रही थी। तो पहले हमने इस मॉसफेट को चेंज किया तो यहाँ पे 5 वोल्ट बनना शुरू हो गया। उसके बाद जब हमने चेक किया तो यहाँ पे ये 1.05 वोल्ट की सप्लाई नहीं बन रही थी। अगर 1.05 नहीं बनेगी तो कोर भी नहीं बनेगा, साथ के साथ CPU GFX भी नहीं बनेगा। तो जब इस रेगुलेटर को, यानी इस रेगुलेटर को कंट्रोल करने वाली IC इसके बैक साइड में लगी हुई है, ये इसकी है IC। ठीक है, इसका नंबर है U1101। इसमें इनपुट सप्लाई सारी मिल रही थी, इसको इनेबल भी अवेलेबल था, बट ये रेगुलेटर एक्टिवेट नहीं हो पा रहा था, ऑन नहीं हो रहा था।
तो हम लोगों ने सीधे सीधे इस आईसी को रिप्लेस किया। आईसी रिप्लेस करते ही इस रेगुलेटर का 1.05 वोल्ट की सप्लाई भी बनना शुरू हो गई। देख पा रहे होंगे आप यहाँ पे 1.05 वोल्ट की सप्लाई जनरली फॉर्मेशन हो रहे हैं। ठीक है, जब ये 1.05 वोल्ट सप्लाई बनता है उसके बाद ही आपको मिलेगा 1.05 वोल्ट बनने के बाद ही आपकी कोर बनेगी और CPU GFX बनेगा। यहाँ पे 1.05, देन आपको चेक करना है CPU कोर। CPU कोर के बाद ये सिंगल आपकी कॉयल दिख रही है CPU के जस्ट नियर बाई, ये होती है CPU GFX। CPU GFX पावर बनने का मतलब होता है कि आपका डिस्प्ले आ रहा है। ठीक है, एवं इसके अलावा अब PCH को वेरीफाई करना होता है तो आप वाईफाई के पिन नंबर 22 पे चेक कर सकते हैं PLT। CPU को वेरीफाई करना है तो रैम स्लॉट के पिन नंबर 30 पे आप चेक कर सकते हैं रीसेट सप्लाई। देखिए, ये आप CPU GFX बनने से पहले इन चीज़ों को चेक किया जाता है। PLT रीसेट, इसको वेरीफाई करने के लिए, CPU को वेरीफाई करने के लिए रीसेट। अगर कभी रीसेट मिसिंग भी होता है या CPU GFX मिसिंग होता है तो आपको बायोस प्रोग्राम करना चाहिए, मेन बायोस। ओके, सो इस तरीके से पहले आपको क्या है, हर मदरबोर्ड में पहले आपका फॉर्मेशन 19 वोल्ट, फिर LDO सप्लाई, फिर 3 and 5 वोल्ट, फिर आपका S4 स्टेट स्टार्ट होता है। ये सारी सप्लाइयाँ S5 स्टेट की थी। फिर S4 स्टेट में रैम सप्लाई और 3 and 5 वोल्ट की सस सप्लाई जो कन्वर्जन होता है मॉसफेट के थ्रू, 15 वोल्ट सप्लाई उसको कंट्रोल करती है। तो कन्वर्जन सप्लाई, फिर S3 स्टेट चेक करना होता है। S3 स्टेट में 1.8 वोल्ट, 1.05 वोल्ट VCCS से, और जो रैम की सप्लाई है रैम अंडरस्कोर रन में चेक करना होता है कन्वर्टिंग मॉसफेट पे। और 3 and 5 वोल्ट की जो सप्लाई बनी है कॉयल पे, वही 3 and 5 वोल्ट रन में भी आपको चेक करना होगा। कन्वर्जन वाले मॉसफेट मदरबोर्ड पे सर्च करना होता है। गेट इट? इतना सर्च करने के बाद यानी कि आपको सारे सप्लाई फॉर्मेशन जब S5, S4 और S3 तीनों की पावर गुड मिलती है तो ऑल हार्डवेयर पावर गुड आपका IO को रिसीव करेगा। तो IO जो है कोर सप्लाई को इनेबल करेगा, कोर IC को VR ऑन या IFVP V ऑन, और VR ऑन होने के बाद जब आपका वर्किंग होगा V गेट के नाम से या पावर गुड सिग्नल जब आपके IO को मिलेगा तो CPU GFX वापस आपका इनेबल होता है। गेट इट? CPU GFX की सप्लाई बनने के बाद आपका टोटली डिस्प्ले आ जाता है। सो ये बोर्ड वर्किंग में है, ये अभी इसमें डिस्प्ले सा आ चुका है। ठीक है, नेक्स्ट ऐसा ही दूसरा इसी सेम क्लाइंट का हमने बोर्ड रिसीव किया जिसका ये मदरबोर्ड है, डेल का है। डेल का कोई मदरबोर्ड है, इसका पार्ट नंबर यहाँ पे देख पा रहे होंगे CRUG 15 और पार्ट नंबर है 01014UY09। ठीक है, -23T-G। इस मदरबोर्ड का मे बी स्कीमेटिक अवेलेबल नहीं है हमारे पास। जब हम लोगों ने इसे ट्रिगर किया तो इसमें 3 and 5 वोल्ट की सप्लाई यहाँ पे फॉर्मेशन, ये 3 वोल्ट और ये 5 वोल्ट। ठीक है, 3 and 5 वोल्ट के बाद रैम सप्लाई फॉर्मेशन होता है। रैम सप्लाई के तुरंत बाद हम सर्च करते हैं वो मॉसफेट, सिंगल मॉसफेट या कोई IC जो 3 and 5 वोल्ट की सप्लाई को कन्वर्ट करते हैं सस वोल्ट में। ठीक है, जब ये 5 वोल्ट के बैक साइड में हम लोगों ने चेक किया तो यहाँ पे कन्वर्जन के लिए दिए गए हैं मॉसफेट। कन्वर्ट करने वाले मॉसफेट N टाइप के जनरली लगे होते हैं, तो जो भी इनपुट सप्लाई होती है उससे ज़्यादा सप्लाई होनी चाहिए। तो इसी बोर्ड में जनरली या हर मदरबोर्ड में डेल के आप देखेंगे 5 वोल्ट की सप्लाई को वोल्टेज बिल्ड सर्किट की मदद से 15 वोल्ट में कन्वर्ट किया गया होता है, जिसमें डबल डायोड के कम्बिनेशन वाले 3 पिन के जो डबल डायोड कम्बिनेशन होते हैं 2 डायोड यूज़ किए जाते हैं 3 पिन्स वाले। ठीक है, तो उस 3 पिन्स वाले डायोड के मदद से वोल्टेज बिल्ड सर्किट बनाई जाती है और वहाँ 5 वोल्ट की सप्लाई को 15 वोल्ट में कन्वर्ट किया जाता है। तो यहाँ पे जनरली जब हम लोगों ने चेक किया कि जो कन्वर्टिंग मॉसफेट है उनकी गेट की सप्लाई 4.7 आ रही थी। ठीक है, 4.7 आ रही थी और 5 वोल्ट इनपुट है और गेट सप्लाई लोअर है एज़ कम्पेयर टू 5 वोल्ट। तो ये पूर्ण रूप से यानी कि 4.7 मिल रहा था, ये 2.7 इसी तरीके से बहुत हाफ सप्लाई केवल क्या कर रहा था, पास कर पा रहा था।
तो जब देखा गया कि यानी कि गेट सप्लाई कम आ रही है, पहले अटेम्प्ट में ये लगा कि हो सकता है मॉसफेट शॉर्ट है या कहीं पे गेट शॉर्ट है, बट चेक किया गया तो ना तो मॉसफेट शॉर्ट था और ना ही गेट। जब चेक अब इसका स्कीमेटिक ना अवेलेबल होने की वजह से फाइंड आउट किया गया तो 5 वोल्ट के आउटपुट पे देखिए आपके 2 ये डायोड लगे हुए हैं, PD16 और PD18। ठीक है, यहाँ पे हमने देखा कि 5 वोल्ट का ट्रैक देखिए ये धीरे धीरे यहाँ से आया है, सीधे सीधे यहाँ पे इनपुट हो रहा है। ये 5 वोल्ट को ये 9 वोल्ट, फिर 9 वोल्ट को ये 15 वोल्ट में कन्वर्ट करता है। ये दोनों दोनों सर्किट को जब देखा तो ऐसे। अब इनके में क्या होता है, 5 वोल्ट का जो मॉसफेट होते हैं और आईसी होती है, वहाँ से एक क्लॉक सिग्नल कैपेसिटर की मदद से ऐड किए जाते हैं, जिससे ये 5 वोल्ट को 15 वोल्ट में कन्वर्ट करते हैं। यहाँ के सारे कैपेसिटर ओके थे, लेकिन जब हम लोगों ने वेरीफाई किया तो बैक साइड में आप देखेंगे, यहाँ पे मैं आपको लेंस में दिखा देता हूँ, माइक्रोस्कोप में मैं दिखाता हूँ जो कैपेसिटर हम लोगों ने चेंज किया है। पहले मैं एडजस्ट कर लेता हूँ अपना लेंस, फिर आपको दिखाना। ठीक है, ये मेरा यहाँ पे पोर्शन है, आप पहले यहाँ मॉनिटर स्क्रीन पे देख सकते हैं। तो देखिए 3 यहाँ पे कैपेसिटर लगे हुए हैं। ठीक है, तो ये कैपेसिटर जो है थोड़े मॉइस्चर और गंदगी की वजह से या नीचे कोरोजन की वजह से ये वर्किंग में नहीं थे, ये सिग्नल फ्रीक्वेंसी ऐड नहीं कर पा रहे थे। तो हमने क्या किया है, इन तीनों ही कैपेसिटर को रिमूव किया नीचे के ट्रैक पर। जैसे ये स्क्रैच किया, इस लाइन को स्क्रैच किया पहले, ये देखिए अगर देखें तो ये आईसी के पास से आया हुआ है, कनेक्टिंग है। ठीक है, और ये भी देखिए एक ट्रैक ये आया हुआ इधर नीचे की तरफ जा रहा है, और एक ये है यहाँ नीचे की तरफ ट्रैक जा रहा है अंदर की साइड। तो इसको स्क्रैच किया, ये वाला पॉइंट यहाँ से जुड़ा हुआ था तो इधर स्क्रैच किया तो नीचे का पोर्शन पूरा डैमेज हो गया था। तो इसको यहाँ से जोड़ दिया, थोड़ा सा क्रॉस करके क्रॉस जोड़ दिया, और यहाँ पे जब स्क्रैच किया गया तो नीचे का पैड पूरा गल गया था, सड़ गया था। तो अब क्या किया, यहाँ से यहाँ ये ट्रैक इससे जुड़ा हुआ, तो यहाँ से यहाँ जंपर ऐड कर दिया गया है, और यहाँ पे जो पोर्शन था वो भी चीज़ डैमेज हो गया था। तो यहाँ वाले पॉइंट पे दिख रहा होगा, यहाँ से स्क्रैच करके यहाँ से इसके थ्रू पे, यानी इन तीनों कैपेसिटर को हमने ऐड किया। ये वो कैपेसिटर है जो इस आईसी से निकलने वाले सिग्नल को, क्लॉक सिग्नल्स को 5 वोल्ट में ऐड करके 5 को 9, फिर 9 वोल्ट को 15 वोल्ट में कन्वर्ट करते हैं। जो ही ऐसा हमने कंप्लीट किया, 15 वोल्ट का फॉर्मेशन जो ही किया, उसके बाद इसमें आपका सप्लाई और भी बननी शुरू होगी। पहले ये सप्लाई भी मिसिंग थी और इधर की भी सप्लाइयाँ मिसिंग थी। जो ही ये 15 वोल्ट बना तो आपका वो ये पीसीएच की पावर और वीसीसीएच से पावर का फॉर्मेशन शुरू हो गया। अब उसके बाद हमारा मामला अटक गया कोर पे। ठीक है, कोर सप्लाई और सीपीयू जीएफएक्स का सप्लाई नहीं फॉर्मेशन हो रही थी, तो इस पर काम किया गया हुआ था। कोर आईसी प्रॉपर फंक्शनिंग में नहीं थी। हम लोगों ने सेम आईसी नई आईसी से गुड आईसी से रिप्लेस किया, मतलब ओके आईसी निकाला दूसरे बोर्ड से। गेट इट? दूसरे जो डेड बोर्ड होते हैं मदरबोर्ड, जनरल डेल के सीरीज़ का ही हमने एक मोड इस्तेमाल किया था, जिसमें से एक कोर आईसी रिमूव किया था। क्रग 14 या ऐसा कोई बोर्ड था हमारे पास। ठीक है, उससे ये आईसी मैक्सिम की आईसी है, वो निकाला और इसमें दोबारा क्या कर दिया, ऐड किया। अब उसके बाद जो ही ये ऐड किया, हमारा बोर्ड क्या है, ऑन हो गया। कोर सप्लाई भी बन गई और सीपीयू जीएफएक्स। ये बोर्ड का एक चीज़ और है, जब आप ट्रिगर करेंगे 3 टाइम्स ऑटोमेटिक ऑन ऑफ होगा। लास्ट में इसका रिजल्ट मतलब डिस्प्ले आता है। चलिए इसको भी हम लोग ट्रिगर करके देख लेते हैं। ठीक है, अभी ये प्रॉपर लोड ले रहा है, ऑन ऑफ स्विच। ये देखिए आपका एक बार ऑन हुआ, एक बार प्रेस किया, 500 का लोड लेके वापस बंद हो गया। फिर आप देखेंगे 700, 800, 900 मिली ओम्स एम्पियर है, सॉरी। फिर दोबारा बंद होगा एंड देन दोबारा रीस्टार्ट होगा। ये ऑटोमेटिक देखें, ये अब आया है 900 मिली एम्पियर, 1 एम्पियर, 1.5 एम्पियर। नाउ देखिए 1.5 तक जाके वापस रिटर्न आया। अभी ये सिम्टम्स ये शो कर रहा है कि बोर्ड में डिस्प्ले आ चुका है। अब डिस्प्ले चेक करने के लिए जनरली हम डायरेक्ट सीपीयू जीएफएक्स चेक करते हैं। सीपीयू जीएफएक्स की कॉयल, ठीक है, सीपीयू जीएफएक्स 0.4 वोल्ट बन गया, सीपीयू जीएफएक्स बन गया 0.45, और यहाँ पे सीपीयू कोर बन गई। पहले ये सप्लाई मिसिंग थी वीसीसीएस से और 1.05। ठीक है, और जो हमने बताया कि देखिए ये वाले जो मॉसफेट हैं डबल डायोड का कम्बिनेशन, देखिए यहाँ पे आपकी सप्लाई 5 वोल्ट हो, यहाँ 5 वोल्ट बन रहा है। फर्स्ट यहाँ 9 वोल्ट, नाउ यहाँ पे 13
ठीक है। अब यही सप्लाई सारे मॉसफेट, देखिए कन्वर्टिंग जो भी मॉसफेट है, यहाँ पे मॉसफेट है, इसकी गेट पे इनपुट हो रहा है और गेट पे इनपुट होने के बाद ये सप्लाई कन्वर्ट कर रहा है। इस तरीके से सारा कन्वर्जन कंप्लीट हुआ। कन्वर्जन के बाद आपका सप्लाई कंप्लीट, इसमें आपका 1.05 फिर VCCS से बना, उसके बाद कोर सप्लाई नहीं बन रही थी तो उसके लिए कोर आईसी चेंज की गई है। कोर आईसी चेंज करने के बाद हमारा मदरबोर्ड ओके, गेट इट। सो आप कोई भी मदरबोर्ड अगर आप रिपेयर कर रहे हैं, ठीक है, सो आप हमेशा याद रखिए कि पहले आपका 19 वोल्ट LDO, फिर 3 और 5 वोल्ट, फिर रैम सप्लाई के बाद कन्वर्जन वाले मॉसफेट। जनरली 4 या 5 मॉसफेट ऐसे मिलेंगे आपको कम से कम जो सप्लाइयों को कन्वर्जन करेंगे, कन्वर्ट करेंगे, एम्पियर चेंज करते हैं, ठीक है। उन सारे मॉसफेट की जो गेट सप्लाई होती है वो कंट्रोल की जाती है अलग अलग लेवल पे, किसी पे पहले भेजी जाती है, किसी पे बाद में भेजी जाती है, ठीक है। तो उसी के हिसाब से टाइमिंग डिफरेंस के हिसाब से अलग अलग टाइम पे उस सप्लाइयों को आगे पास कराया जाता है और उनकी मदद से और भी सप्लाइयों का फॉर्मेशन होता है। जब CPU GFX बन गया मतलब डिस्प्ले आ गया, ठीक है, डन। तो सो ये केस भी रिजॉल्व हो गया, सेम क्लाइंट का है ये। एंड इसके साथ जो है और भी है, इस मदरबोर्ड के बारे में मैं थोड़ा सा आपको ओवरव्यू दे देता हूँ। ये डेल के 3542 में यूज़ किया जाता है और कई सारे मॉडल्स में यूज़ होता है ये। इस मदरबोर्ड में सबसे ज़्यादा कॉमन फॉल्ट आती है 3 और 5 वोल्ट की सप्लाई का फॉर्मेशन ना होना, ठीक है, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आती है। उसके बाद इसकी प्रॉब्लम आती है IO बहुत ज़्यादा फॉल्टी होती है, एवं ये 1.05 की IC और 5 वोल्ट की लाइन में जब भी शॉर्ट सर्किट होता है, हमने देखा है कि यहाँ पे देख पाएंगे आप 5 पिन के लिए एक IC ये होती है USB, और साथ के साथ इसी के बैक साइड में आप देखेंगे 2 ये हो गई और यहाँ पर कुछ ICयाँ हो गई। यहाँ पे ये 5 वोल्ट की लाइन पे लगने वाली IC, इनमें अक्सर आपको शॉर्ट सर्किट मिलेगा अगर 5 वोल्ट की लाइन शॉर्ट होती है। अगर इसमें 3 और 5 वोल्ट बन रहा होता है लेकिन रैम सप्लाई बन के ड्रॉप हो रही होती है तो जनरली रैम IC का फॉल्ट ना होके 1.05 का पाया गया है। और 1.05 पे जो बूस्ट कैपेसिटर लगे होते हैं रेगुलेटर में, ये भी काफ़ी ज़्यादा हमने इसको देखा है कि फॉल्टी होता है या ख़राब होता है, ठीक है। बहरहाल इस मदरबोर्ड में क्या हो रहा था, ये ट्रिगर नहीं हो रहा था। पहले जब आया था टोटल डेड था। जब हमने ट्रिगर लॉजिक इसका डायग्नोस किया तो RSM रीसेट और जो भी इसके मेन सिग्नल से ये आउट नहीं हो रहे थे और मेन चिप से ये सिग्नल रिसीव नहीं कर रहा था। तो हम लोगों ने पहला इसको क्या किया, IO को ही रिप्लेस किया। IO रिप्लेस करने के बाद ये ऑन हो गया, क्या हो गया, ऑन हो गया, ट्रिगर होने लगा, बट ऑन होते ही बंद हो रहा था, ऑन होते ही बंद हो रहा था। तो इस केस में हम लोगों ने सारी सप्लाई चेक किया, जब ये ऑन हो रहा था कंप्लीट सप्लाई का फॉर्मेशन हो रहा था। इसका 3 वोल्ट 5 वोल्ट यहाँ बनता है, इधर है 3 और 5 वोल्ट की कॉयल, और 3 और 5 वोल्ट को कन्वर्ट करने के लिए ये कन्वर्टिंग IC है। यहाँ पे मॉसफेट ना यूज़ करके क्या किया गया है, कन्वर्जन वाली IC यूज़ की गई। ये रैम सप्लाई का फॉर्मेशन 1.05 और CPU कोर का फॉर्मेशन सारी सप्लाई हो रही थी, लेकिन ये ऑन होके बंद हो रहा था। फिर हम लोगों ने क्या किया, इसकी पूरी बायोस को दोबारा से रीप्रोग्राम किया, ठीक है। इसकी बायोस दोबारा, ये मेन बायोस है, इसको रीप्रोग्राम करने के बाद भी सेम प्रॉब्लम, गेट इट, या थोड़ा सा टाइम बढ़ गया कि ये कुछ ज़्यादा टाइम तक ऑन होने लगा, लेकिन फिर भी नो डिस्प्ले। और एम्पियर इसका 400 450 पे कंस्टेंट 444 ऐसे मिली एम्पियर, वहाँ पे जाके ये क्या हो रहा था, एग्जैक्टली स्टेबल हो जा रहा था, डिस्प्ले नहीं आ रहा था। फिर हम लोगों ने इसके जो मेन CPU है जब चेक किया गया तो कुछ इम्पॉर्टेंट सिग्नल्स हैं जो मिसिंग होकर रहे थे, गेट इट, सिग्नल्स मिस हो रहे थे, जिससे जो कि ये है कि CPU से ही रिलेटेड CPU वो सिग्नल थे। तो हम इसे दोबारा रीफ्लो किया गया, इस बोर्ड को पूरा क्लीन करके दोबारा से CPU को रीफ्लो करने के बाद अभी ये केस डन हो गया, ठीक है। अब ये वर्किंग में है। देखिए ये इसके ट्रिगर का करने का इसका वेरिएशन कैसे होता है DC पावर सप्लाई में। फर्स्ट 5 to 600 मिली एम्पियर्स का अपलिफ्ट होगा, फिर 4, फिर 250 से 300 350 के बीच में लगातार कंटिन्यूअस वेरी करता है ये। देखिए ये DC जैक कंप्लीट किया, ये ऑन हुआ, ठीक है।
देखिए 400, फिर 300, देखिए 288, 280, अब वेरी कर रहा है ये 350 पे लगातार। यहीं पे आपको वेरिएशन होता है। और चेक करते हैं क्या इसका कोर सप्लाई बन रही है। कोर सप्लाई ये देखिए CPU कोर सप्लाई 1.73, ये है आपका 1.05, आपका ये आपका 3 and 5 वोल्ट होता है। और PLT रीसेट पिन नंबर 22 आपकी आ रही है, ठीक है। और पिन नंबर 30 पे रीसेट सिग्नल 1 2 3 रख लेता हूँ थोड़ा। 30 नंबर पिन पे आपका CPU रीसेट, इसका मतलब डिस्प्ले आ रहा है। ओके, एवं साथ के साथ रैम स्लॉट पे पिन नंबर 202 आ रहा है डेटा, 200 पे और 202 पे दोनों जगह आ रही सप्लाई, है। और अगर आप DSO से चेक करना चाहें तो आप रैम काउंट्स वगैरह भी चेक कर सकते हैं एवं डिस्प्ले का सिग्नल चेक कर सकते हैं इस पर, है। सो ये केस भी डन हो चुका है। सो आई होप इस केस स्टडी से आपको भी बेनिफिट होगा। इस तरह की अगर कोई प्रॉब्लम में आप स्टक करते हैं या आपको प्रॉब्लम आती है तो इन वीडियो को देखने के बाद आपको कुछ तो हेल्प मिलेगी। साथ के साथ मैं कहना चाहूँगा कि अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। साथ के साथ कमेंट लिखना ना भूलें। और गाइस, आने वाले दिनों में मैं आप लोगों के लिए और भी इंटरेस्टिंग वीडियो बनाने वाला हूँ। हम लोग स्टार्ट करेंगे एप्पल से रिलेटेड वीडियो भी, और साथ के साथ फॉरेन कंट्री से जो भी रिक्वेस्ट आती है इंग्लिश के वर्जन की वीडियोस के लिए, उस पर भी हम लोग काम कर रहे हैं और जल्द ही इंग्लिश वर्जन की वीडियो भी रिलीज़ करेंगे। साथ के साथ एप्पल की भी वीडियो रिलीज़ करेंगे। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो। हैव अ नाइस डे। जय हिंद।